रेलवे स्टेशन है, गाड़ी खड़ी की सूरत है। बंदा ठीक ठाक है। बंदा कहाँ निकल गया वो? ये सारे सिद्धि कर रहे हैं भाई, सब मिलकर कर देंगे क्या? मुश्किल है। तो भाई इसके साथ ये रेलवे स्टेशन है इधर। पीछे करके वहाँ धक्का लगा के पूरा बैरियल टूट गया, मतलब वहाँ पे